तो आज अनबॉक्सिंग करने वाले हैं डॉम्स का स्केच बुक। तो मैंने इसको मार्केट से खरीदा है 100 रुपीज़ में। आपको 90 रुपीज़ 100 रुपीज़ में मिल जाएगा मार्केट में। आप 150 जीएसएम का पेपर है, A4 साइज है और आप देख ही सकते हो 36 शीट है। तो आप क्या-क्या लिखा है देख ही सकते हो। मैंने ऑनलाइन में सर्च किया तो 150 रुपीज़ का है और इसका टेक्सचर भी बहुत अच्छा है, आप देख सकते हो। वो कैसा लगा कमेंट में बता देना। स्केच बुक के पीछे की ये कार्डबोर्ड जैसा है और पेपर का थिकनेस भी देख सकते हो आप। ओवरऑल स्केच बुक की बात करें तो बहुत ही अच्छा है, आप खरीद सकते हो। तो मिलते हैं हर एक वीडियो में, गुड बाय।